तो अब यार शुरू करते हैं बिना किसी बकचोदी के। हे गाइस, आज हम इस अनबॉक्सिंग करने वाले बोया का माइक को आज दिखाएंगे कि ऐसा इसको कितना रिव्यू है और कैसे कैसे काम करता है। मैं फर्स्ट बार बोया का माइक लिया हूँ और इसको अनबॉक्सिंग करेंगे और यहाँ पे देखेंगे कैसा कैसा प्रोसेसर है। और यहाँ पे आप लोग देख लीजिए। तो अगर चाहते हैं अनबॉक्सिंग का पूरा वीडियो देखें तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। अगर चैनल पर है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिए। तो चलते हैं वीडियो को, हम यहाँ से इसको ओपन करते हैं। आप लोग यहाँ पे देख लीजिए, इसको बोया का माइक है, बोया M1, ठीक है। इसका प्राइस है मात्र 800 रुपया। अगर आप इसे खरीदना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से जाकर आप खरीद सकते हैं। चलिए हम इसको अनबॉक्सिंग करते हैं। आप लोग देख सकते हैं भाई क्या क्या इसमें। तो ये माइक को अगर यूज करने के बाद आपको इसमें रख सकते हैं, सेफ रख सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए बोया का स्टिकर माइक भी है। आप लोग देखिए, और आपको दिखा रहे हैं यहाँ पे क्या क्या है और ये क्या है, हम देख लेते हैं इसको भी ओपन करके। यह क्या है तो मुझे तो नहीं पता ये क्या है। अच्छा, ये यहाँ पे लगाने वाला, हम इसको सेटअप करते हैं थोड़ा। ये क्या है, चलिए इसको हम ओपन कर लेते हैं। आप लोग देख सकते हैं ये एक चीज आया है और एक ये भी है एडेप्टर। और ये वॉइस जो माइक है उसमें लगाकर आपको वॉइस का जो नॉइज है वो आप ऑन नहीं सुनाई देगा, ठीक है। ये भी है और यहाँ पे जो पिन है यहाँ पे लगाकर जो वीडियो को शूट करते हैं हम लोग। तो यहाँ पे हम देख रहे थे कैसे कैसा इसका काम है। चलिए हम इसको ओपन करते हैं थोड़ा। इसको अपने माइक के अंदर लगा लेना है, ठीक है। ये माइक को आप और इसको लगा लेना है इसमें, ऐसे करके लगा लेना है, ठीक है। और आपको यहाँ से तो यहाँ पे देख रहे हैं, हम मोबाइल ओपन कर रहे हैं। यहाँ पे रिकॉर्डिंग का आप आपको दिखाएंगे कि यहाँ पे आवाज वॉइस कैसा रिकॉर्ड हो रहा कर रहा है। ये बोया का माइक है। तो आप चलिए यहाँ पे हम रिकॉर्डिंग को स्टार्ट करते हैं। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी है। हे गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल नंदन के टेक। मैं आज इस वीडियो में बताने वाला हूं कि बोया माइक अनबॉक्सिंग कैसे करते हैं और इस वीडियो में रिव्यू करने वाले हैं। तो चलते हैं, देखते हैं कैसे इसमें वॉइस रिकॉर्ड हुआ है। आपको यहाँ पे ओपन करते हैं और यहाँ पे अभी पिन को निकाल लेते हैं ताकि देखते हैं कैसा वॉइस रिकॉर्ड किया है, ठीक है। चलिए आप रिकॉर्ड करते हैं। हे गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल नंदन के टेक। मैं आज इस वीडियो में बताने वाला हूं कि बोया माइक अनबॉक्सिंग कैसे करते हैं और इस वीडियो में रिव्यू करने वाले हैं। तो चलते हैं, देखते हैं कैसे इसमें वॉइस रिकॉर्ड हुआ है। आपको तो फाइनली नॉर्मल जो वॉइस होता है जो हम लोग का मोबाइल के अंदर है तो उससे काफी ज्यादा बेहतर है। तो यहाँ पे ना नॉइज वॉइस कुछ भी नहीं आ रहा है। तो आई होप कि वीडियो पसंद आया होगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिए। और आप भी ऐसा माइक खरीदना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से जाकर आप खरीद सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक लिए बाय। समझ रहे हो, समझ रहे हो ना। अब अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उसके साथ स्कैम करो या फिर महफिल जमाओ, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। अब मैं भी जा रहा हूं, मुझे पार्क में स्टंट्स मारने जाना है। बाय।